अबे गड्ढा देखा क्या? उसके ऊपर से जाने बोल रहे। लेके जाते तो उड़ जाते थे। सच में किसको लगा अरे लेते इसके ऊपर से और हाँ ना, एक तो उड़ेगा भी नहीं वो, एक तो धस जाएगी गाड़ी। ऐसा होना चाहिए हिमालयन, साफ सुथरा हिमालयन लेके घूमते हैं रोज। पाप लगे तेरे को। मैं कल धोया ये होने के लिए, वो उसका फोटो निकाल के रखा है। अभी ये फोटो डाल दूंगा मैं। चढ़ा चल आ गया, चल आ गया ग्रिप, चल आ गया, चल चढ़ा। हाँ चालू है। See how the TV is rolling away. हाँ जा रहा। अरे लास्ट टाइम हम लोग ने ऊपर किधर से डाला था, कॉर्नर से। गया मैं उसमें से। एक ही करते हैं ना। ये थोड़ा पार्ट ना। ठीक है चलो, कैमरा किसके पास है? मोबाइल एक जन जाएगा, एक बाकी शूट करो। कैमरा कोई तो जाओ ऊपर। आप जाएगा ना, मेरा शूट कौन करेगा? अरे हम लोग 3 जा रहे हैं आगे। हाँ, तो चल कैमरा किसके पास है इसका? ये इधर है। चल दावत रहता तो अच्छा रहता, भागते ऊपर चले। हाँ वो सही है, एनर्जेटिक वही ज्यादा रहता था। वो यही करता था। जा वो कब का पहुंच भी जाता था और शूटिंग भी स्टार्ट कर लेता था। रावत can see the Himalayan guy is coming. Okay, खिलाड़ी जय माता दी।
किया ये सर्फ लगा के आता है कि लोग आते हैं 2 मिनट रुक जा रहा साथ में आज बहुत घुमा रहा है मेरे को ये लोग पूरा बदला दिखाना मेरे यहाँ पे है क्या? अबे तालाब किधर है? बाहर खींचो किधर की है ये पे आप क्रैप का इशू है रे किसका काक का इशू है छूटा है तेरे पास है इसमें रहेगा निकाल ले टूल किट ना क्यों ये आके और बढ़िया साहब आप ही हो ये पेट्रोल पर क्या ये मैं पे लेते पेट्रोल एक बॉटल लिया था यार उधर पीने का पानी है इसमें ये भर सकते हैं पानी पी लो पानी आ रहा थोड़ा आन दो अभी स्मेल भी आया चलो तो लेके आओ गाड़ी हटा लेके भाग जाएगा छोटा गाड़ी हटा दो ए दादा इसके चालू नहीं डीजल गाड़ी ले लो वो देखना वो पूरा पानी सुबह मैंने 500 का डाला पेट्रोल उसमें से 400 का पानी दिया 700 पानी दिया क्या नहीं बट कल मैंने उसी पेट्रोल पंप पे डाला जिसने आज आपने डाला तो टैंकी क्लीन नहीं रहा बाकी क्लीन नहीं रहेगा चला रहा है अरे तो भाग चले जा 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 रेस दे वो लगेगा ना उधर हाँ उधर लगेगा चलो मैं अभी ये बंद कर ला पड़ेगा ना फिर जा रुक मत जा जा रहे इधर जा भाई मेरे क्लोज किसके पास है भेज दिए अच्छी बात है OLX पे ले ले मेरे लिए 3000 के 300 में हाँ, अच्छा। चल चल बोलते तो बंद पड़ जाता है ए रुक रुक बोल रुक रुक चला अरे देख कैमरा दे चालू है मोबाइल इधर है ये सामने ये ना निकल नहीं सकता बाहर
तो यहाँ से चढ़ेगी। मेरे तरफ एक दो पीछे ना आगे चलो। हाँ यस ले पीछे ले अभी आगे ऐसा लेना फिर ले पीछे हाँ अभी ले सीधा प्योर ऑफ रोडिंग करके आए हम लोग हमने डाल दिया हिमालयन मैंने तो पूरा इधर तक पूरा अंदर दो बार स्लिप हुआ फोटो निकाल के रखा और ये गिर जस्ट ऐसा स्लिप होके गिरा था मैं बोला अभी इसके पीछे ये इसमें से ही जाता हूँ तो गया तो मस्त एकदम पूरा धस गया अंदर तो रुक फोटो बिटो निकाला उधर ही बराबर है प्रूफ क्या रहेगा जरा फोटो लिया दो चार अच्छा फिर भाई जाओ नेचुरल स्टैंड पे था कि नहीं नेचुरल मेरा एक टायर इधर एक इधर मेरा ऐसे निकाल टायर ऐसा ऐसा जाएगा और ऐसे ही जा रहा है रे और तेरा टायर भी तो माशाल्लाह है ना हाँ वही ना मस्का मजा आ गया वो राइट में जब वाला है ना बस बहुत हो गया बोला रे भगवान इस बार निकल दे अगली बार नहीं आएगा अगली बार स्पाइक वाला टायर लगा के आएगा इसका नंबर है ना आराम से इधर मिरर चेन में थोड़ा उठा इसके नीचे डालेंगे टायर एक मिनट थोड़ा सा उठाएंगे ना इसके नीचे टायर डालेंगे ना एंगल का हाँ टायर डाल दिया तो भी चलेगा ना